इमेजिन एक बच्चा नॉर्मल से कफ के लिए डॉक्टर के पास जाता है और कभी वापस नहीं आ पाता। मध्य प्रदेश में 18 बच्चों की डेथ हो जाती है कोल्ड ड्रिप कफ सिरप कंज्यूम करने से। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप में 48% डाइथाइलिन ग्लाइकोल पाया गया, जिससे मास किडनी फेलियर और फाइनली डेथ हो जाती है। अथॉरिटीज ने कोल्ड ड्रिप के साथ साथ बाकी सिरप पर भी बैन लगा दिया। इस ट्रेजेडी ने पॉलिटिकल तूफान ला दिया। ओपोजिशन लीडर्स ने स्टेट पर नेग्लिजेंस, इररिस्पांसिबिलिटी का ब्लेम लगाया गया। प्रवीण सोनी जो पीडियाट्रिशियन है, इन्होंने सिरप प्रिस्क्राइब की थी। इनके ऊपर FIR फाइल की गई और अरेस्ट किया गया। लेकिन क्या सच में ये गलती डॉक्टर की थी? ये रियल विलन फार्मास्यूटिकल्स मेकर्स हैं। यह गलती फेयर ड्रग सिस्टम की है। रूल्स के अकॉर्डिंग लाइसेंस मेडिसिन पर डॉक्टर ट्रस्ट कर सकता है। इंडिया की लेटेस्ट मेडिकल ट्रेजेडी का आंसर आखिर कौन देगा?